अगर तुम भी डांस करते हो तो तुम्हारी मौत भी हो सकती है, तो जरा ये वीडियो संभल के देखना। हिस्ट्री में एक बार एक औरत ने रास्ते पर अचानक नाचना शुरू कर दिया। कोई शादी नहीं, कोई डीजे नहीं था, फिर भी लोग ज्वाइन होते गए। होश उड़ाने वाली बात तो यह है कि एक महीने में 400 लोग ऐसे पागलों की तरह नाच रहे थे। और ट्विस्ट तो ये कि उनका कोई मकसद भी नहीं था, सब अपनी ही धुन में नाच रहे थे। लेकिन ये मजा जल्द ही सदा बन गया था। लोग बिना खाए पिए बिना सोए लगातार नाच रहे थे, जब तक कि उन्हें हार्ट अटैक नहीं आ गया। डॉक्टर्स ने इलाज क्या निकाला पता नहीं, उन्होंने कहा इन्हें और नाचने दो, थक कर ठीक हो जाएंगे। मतलब अलग ही लेवल का लॉजिक था उनका। इस बीमारी को डांसिंग प्लग कहते हैं। अगर तुम्हारा भी कभी नाचने का मन करता है तो अभी लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब मारो।